जी भाई वाटरफॉल। वेलकम टू थर्ड डे ऑफ ट्रैवल व्लॉग। नारायण से हम निकले सुबह सुबह। ये थोड़ा आसरा करें, हम खाया कुछ भी नहीं। तो के तो नज़ारे इतने हैं कि अगर मैं सारे धले जाऊं शॉर्ट्स तो रेस्टोरेंट ऐसा था कि पहाड़ों चारों तरफ पहाड़ और बीच में वो खूबसूरत सा रेस्टोरेंट। सिग्नल आएंगे जैसे वैसे हम काम करेंगे। तो क्या हुआ क्या हुआ क्या? लुलुसर लेक से हम निकले फिर आगे। हाँ बिल्कुल। इतने खतरनाक रास्तों से होते हुए हम फाइनली बाबूसर टॉप पहुंच गए। बाबूसर टॉप से हम पहुंचे हैं गिलगित। आज का डे भी यहाँ ख़त्म, व्लॉग भी ख़त्म। देन साहिल आउट।